व्हाट इज सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर के बारे में। सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर को सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर क्यों कहते हैं, आपको पता है? नहीं पता तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, अगर किसी गोल चीज के अंदर रेफ्रिजरेंट को तेजी से प्रेस किया जाए तो वो तेजी से बाहर निकलने की कोशिश करती है और इसी को सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। और ये कंप्रेसर भी दोस्तों इसी फोर्स पर काम करता है, इसलिए इस कंप्रेसर को सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर का नाम दिया गया। ये कंप्रेसर दोस्तों कमर्शियल लेवल पर यूज किया जाता है। डोमेस्टिक लेवल पर यह कंप्रेसर बिल्कुल भी यूज नहीं होता। इसमें ना कोई सिलेंडर होता है और ना ही कोई पिस्टन होता है। इस कंप्रेसर में रेफ्रिजरेंट को प्रेशर देने के लिए इम्पेलर्स का यूज किया जाता है। जब दोस्तों इम्पेलर्स चलते हैं तो रेफ्रिजरेंट मूव करती है और अगर हाई प्रेशर बनाना हो तो ज्यादा इम्पेलर्स का यूज किया जाता है। यह कंप्रेसर दोस्तों 50 टन तक की कैपेसिटी से लेकर 5000 टन की कैपेसिटी तक बनाए जाते हैं। इन कंप्रेसर्स को दोस्तों आज तक किसी कंपनी ने छोटे लेवल पर तैयार नहीं किया। सिर्फ एक कंपनी ट्रेन 35 टन का कंप्रेसर बनाती है। सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर में दोस्तों R11 रेफ्रिजरेंट चार्ज की जाती है।